मयारी तालीम, मयारी तरबियत, मयारी असातिज़ा के साथ साउंड फाउंडेशन हाई स्कूल पुरसुकून तालीमी माहौल में हाईली क्वालिफाइड असातिज़ा की ज़ेर निगरानी प्ले ग्रुप से मैट्रिक तक बैनुल अक़वामी मयार के मुताबिक तालीम फराहम कर रहा है। गर्ल्स कैंपस में तालबात के लिए अलग क्लासेस का इंतजाम है। Sound Foundation Public Model High School not only provide a quality education but also give learning environment to its students. साउंड फाउंडेशन मॉडल स्कूल कंप्यूटर लैब समेत तमाम जदीद सहूलियात से आरास्ता है। तलबा के लिए पिक एंड ड्रॉप, CCTV कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग, माहाना टीचर्स पेरेंट मीटिंग, तलबा की काउंसलिंग के लिए भी खसूसी इंतजामात। साउंड फाउंडेशन मॉडल स्कूल में तमाम टीचर्स वेल क्वालिफाइड मास्टर और वेल ट्रेनर हैं और सहूलियात यहाँ पर पिक एंड ड्रॉप की है और 24 घंटे लाइट का बंदोबस्त की गई है। साउंड फाउंडेशन मॉडल स्कूल में यहाँ बहुत सख्त सिक्योरिटी के हवाले से बहुत सख्त इंतजाम की गई है और 24 घंटे CCTV कैमरे में इनकी मॉनिटरिंग की जाती है। अगर आप भी चाहते हैं कि अपने बच्चे के लिए बेहतरीन माहौल में जदीद तालीम हो तो विजिट करें साउंड फाउंडेशन मॉडल हाई स्कूल बरूनी रोड, कोयटा, क्योंकि हम और आप मिलकर संवारेंगे आपके बच्चे का मुस्तकबिल।